पहले जमाने के इंसान इतने डरावने थे जितना तुम सोच भी नहीं सकते, क्योंकि हमारी एंड्योरेंस पूरे धरती पर जानवर से भी ज्यादा थी। लेकिन ये इतने खतरनाक क्यों थे? क्योंकि इंसान करते थे परसिस्टेंस हंटिंग, यानी शिकार का पीछा करना, धीरे धीरे लेकिन लगातार। जानवर चाहे जितनी भी दूर भागे, बार बार पीछे मुड़कर वही खतरनाक इंसान उसे पीछा करते दिखाई देते। घंटों भागने के बाद जब जानवर सोचता कि अब वो बच गया है, तभी फिर इंसान सामने आ खड़े होते। इंसान थकते ही नहीं थे और जानवर मजबूर होकर इतनी देर तक भागता रहता जब तक उसका शरीर जवाब न दे दे, और आखिरकार वो जानवर हाँफ कर जमीन पर गिर जाता और वहीं उसे भाले से मार दिया।